अभी ये देखिए मेरा हाथ में क्या है, एक पानी बोतल, खाली पानी बोतल, और एक मिट्टी और एक लकड़ी। इन तीनों को मैं मशीन के ऊपर फेंक कर देखूँगा क्या होगा। तो चलिए एक्सपेरिमेंट करते हैं। और आप लोग इस एक्सपेरिमेंट को घर में आप लोग बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि मैं ये बहुत सावधानी से करने जा रहा हूँ।